कौन है? सूरज सूरज बाबा भैया ये बड़गाव समझो बचोले बचो तमाम घास ये फोन लगला चाने ये उनके ठीक लगे मेरा पत्ता पुत्ता सब जिसे खा गया जिसे प्यार की तरह लेके सामने इतना मोटा मोटा डोंगे लेके चले गए मन नहीं वो दिमाग को नहीं सुता बलता छोड़ ले का के बल में जमाना वहाँ पता जब मारता ना किसी को वही जागोड़े सेटिंग ले चल के बात है वक्त जागोड़े सेटिंग ले हाँ हाँ हुई उसको लड़ो तो थोड़ा जी आना मारता एक दिन तो उसने एक कबाड़ी वालों को इतना मारा ना कि मार मार कर ना घर भगा दिया अभी तो ठीक नहीं हो फेंदे अभी तो ठीक नहीं हो ठीक रहता कभी अभी हुई ना ना उसका दिमाग का पता नहीं चलता कभी ठीक रहता माँ का तो हमारे साथ एक पड़ोस है अरे ऐसा हुआ ना उसी की पत्नी ने किया वो पागल जी और उल्टा रिएक्शन हो गया ऐसी हो रखा ऐसी हो रखा कुछ कार वाला रो उल्टो है इनका पता नहीं वो भाई भाई मनी पड़े नू ओ जो नेम